नमस्कार दोस्तों, आपकी मेहरबानी से हमने गाड़ियों का एक नया शोरूम खोल लिया है। आप देख सकते हैं हमारे पास गाड़ियों की बहुत सारी कलेक्शन है। ये शंटी कंपनी की पुल बैक गाड़ियाँ जो बच्चों के लिए बहुत ही स्पेशल होने वाली हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं इनका MRP है 346, किसी का 250, किसी का 300, किसी का कुछ। हमारी शॉप से आप खरीदेंगे तो इन सभी गाड़ियों पर आपको 30% डिस्काउंट मिलने वाला है। 30%, जो कि बहुत ही अच्छा डिस्काउंट है। आप इसको खरीदने के लिए हमारी शॉप से ही शाम बुक डिपो पे आ सकते हैं, जो कि पड़ती है नियर मधुबन प्लेट गेट नंबर 4 के सामने। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 999980811110। इस पर भी आप कॉन्टैक्ट करके हमसे